ने बिहार में चुनावी तैयारियों का दिया ब्यौरा। ईवीएम पर उम्मीदवारों के कलर फोटो होंगे। हर बूथ पर होंगे अब 1200 वोटर। मंगलवार को आ सकती है तारीख। शेयरिंग पर एनडीए में बैठकों का दौर। लल्लन सिंह के बाद जीतन राम मांझी से मिले धर्मेंद्र प्रधान। तावड़े सम्राट चौधरी भी मौजूद। पाकिस्तान को लेकर संघ प्रमुख मोहन भागवत का बड़ा बयान। कहा, विभाजन के वक्त किसी ने हमारे घर के एक कमरे पर किया कब्जा। कल इसे लेना है वापस। हमें याद रखना है अविभाजित भारत। सिरप से मौत से हड़कंप। एमपी राजस्थान में 14 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में डॉक्टर गिरफ्तार। कंपनी पर एफआईआर। आज शाम हेल्थ सेक्रेटरी की बैठक। दार्जिलिंग में बारिश, लैंडस्लाइड का कहर। 7 लोगों की मौत। लोहे का दुधिया पुल ढहने से सिलीगुड़ी और मिरिक का संपर्क टूटा। प्रधानमंत्री ने जताया दुख।